जी अस्सलाम वालेकुम। सभी दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया जिन्होंने मेरे साथ इतना तावन किया, मेरी वीडियो को सब्सक्राइब किया, शेयर किया, लाइक किया। इंशाल्लाह मेरी कोशिश यही होगी कि आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो जो ना मैं लेके आऊँ। आज हम वीडियो लेके आए हैं एक ड्रिल मशीन की। ठीक है, ये ड्रिल मशीन जो है ना ऑन नहीं हो रही। अभी देखते हैं इंशाल्लाह इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। इंशाल्लाह ये वीडियो के अंदर आपको टोटल इन्फॉर्मेशन दी जाएगी। इसके अंदर ये फॉल्ट हम कैसे ट्रेस करते हैं इंशाल्लाह। देखें जी, हमारी तो कोशिश यही होगी कि कोई भी हमारी वीडियो देखे उससे वो सीख ले, समझ ले कि कम से कम उसके नॉलेज में इजाफा हो। ठीक है, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके जी, अभी हम ये ड्रिल मशीन को ओपन कर रहे हैं। इंशाल्लाह ओपन करके आपको दिखा जी। हमने इसकी बॉडी को ओपन कर लिया है। ठीक है, सबसे पहले हमेशा आपने एक चीज़ याद रखनी है कि कोई भी आप चीज़ ओपन करते हैं, हमेशा आपने मीटर को कंटिन्यू रख के सबसे पहले आपने केबल चेक करनी है। केबल तो नहीं डैमेज किसी जगह से। ठीक है, पहले सबसे पहले आपने ये चीज़ चेक करनी है। ठीक है, हम पहले ये चेक करते हैं जी। एक वायर ये, दूसरी वायर हमारी ये आ रही है। ठीक है जी, ये आपको कंटिन्यू मीटर नज़र आ रहा होगा। ठीक है, अभी हम पहले एक वायर चेक करने लगे। ये देखें, एक वायर उसकी 100% ओके है। ठीक है, दूसरी वायर ये स्विच के अंदर आती है। ठीक है, हम दूसरी वायर भी चेक करते हैं कि वायर हमारी ठीक है। देखें जी, ये दूसरी वायर हमारी ओके है। अभी वायर का इशू नहीं है। अभी हम नेक्स्ट चलते हैं ये बटन के अंदर। ठीक है, अभी हम बटन चेक करते हैं कि बटन ठीक है जी। ये देखें, मैंने पुश किया है, कंटिन्यू मीटर जो ना वो ऑन ऑफ बता रहा है। ठीक है, ये देखें, इधर कंटिन्यू मीटर सही बता रहा है कि ये बिल्कुल स्विच आपका ठीक है। ठीक है, उसके बाद हम चेक करेंगे कार्बन कि इसके कार्बन ठीक है। ये देखें जी, ये नज़र आ रहे हैं आपको, ये कार्बन इसके ठीक हैं। ठीक है, हमारे कार्बन भी ओके हैं। उसके बाद हमने कौन सी चीज़ चेक करनी है, हमारे कार्बन भी ओके हैं, स्विच भी ओके है। उसके बाद हमारी जो वायर है केबल वो भी ओके है जी। ये देखें, ये जो एक जगह से वायर जो ना डैमेज है, किसी ने बॉडी इसकी पहले टाइट की हुई है। ये देख रहे हैं, ये बॉडी के साथ जो है ना, आपको मैं दिखाता हूँ। ये ज़रा सा गौर से देखें, ये जो चीज़ है ना, ये बॉडी के अंदर नीचे आ चुकी थी। बॉडी ऊपर रख के किसी ने टाइट कर दिए थे। ये इसको पहले हम काट के इसको शोल्डरिंग करके फिर चेक करते हैं कि हमारी ड्रिल मशीन ओके है या नहीं, कि और कोई किसी जगह का फॉल्ट है। ठीक है, इसको हम इंशाल्लाह शोल्डरिंग करके तो उसके बाद फिर चेक करते हैं। ठीक है जी, हमने उसको शोल्डरिंग करके उसके ऊपर जो है ना ये टेप लगा दी है। ठीक है, ये देख रहे हैं आप, ये टेप लगा दी है। अभी हम इसकी बॉडी लगा के, कवर इसका लगा के दूसरा, फिर चेक करते हैं कि ड्रिल मशीन का क्या रिस्पॉन्स है। फिर उसके बाद अगर कोई और को फॉल्ट है इंशाल्लाह वो भी इसी वीडियो के अंदर निकालेंगे। ठीक है, अभी हम प्रॉपर इसको बंद नहीं कर रहे, सिर्फ चेक कर रहे हैं, फिर उसके बाद आपको बताते हैं। ये देख लीजिए, ड्रिल मशीन हमारी बिल्कुल अभी ठीक हो चुकी है। ठीक है, अभी इसकी फिटिंग करके फिर आपको इंशाल्लाह बताते हैं जी। हमने इसको, इसके जितने भी पेच हैं सारे टाइट कर दिए। ठीक है, अभी हम इसको चेक करते हैं, फिर आपको बताते हैं। ये देखें जी,
ठीक है, अभी ये लेफ़्ट थी, अभी राइट साइड में चेक करते हैं। ठीक है, ये दोनों तरफ अभी वर्क कर रही है बहुत अच्छी। ये आप देख सकते हैं कि फॉल्ट कौन सी जगह पे आया है। ये कोई भी इलेक्ट्रॉनिक चीज़ है ना, कि फॉल्ट ट्रेस करना सबसे बड़ी बात होती है। कि अगर ये वायर डैमेज नहीं होती, हम किसी और जगह पे चेक कर सकते थे कि फ़ॉल्ट कौन सी जगह पे है। ऐसे ही इंशाल्लाह ताला मैं आपको हर वीडियो के अंदर इंशाल्लाह अच्छे से अच्छा नॉलेज जो ना आपको दूंगा। आपके बहुत बहुत मोहब्बत प्यार, आपने मेरे चैनल को लाइक कर रहे हैं आप। इंशाल्लाह मैं आपके लिए हमेशा कोई ना कोई अच्छी वीडियो लेके आऊँगा आपका। ठीक है, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।